बस ही करो रोबिता। अरे सिब्बू तुझे पता है ना कल होली है? हाँ मम्मी मुझे पता है कल होली है, और आपको भी पता है ना कि मुझे होली बिल्कुल भी नहीं पसंद। हाँ बेटा तभी तुझे बोल रही हूँ, इधर आ जा, मैं तेरे सर की अच्छे से चंपी कर देती हूँ, वरना कोई कलर डाल देगा ना फिर रोती रहेगी, पूरे घर में घूमेगी। आ जा। हाँ मम्मी आप ना बिल्कुल सही कह रहे हो, वैसे तो मुझे होली बिल्कुल भी नहीं पसंद, लेकिन क्या पता कल होली है कोई गलती से मेरे पे कलर डाल दे, मैं किस किस को रोकूंगी। तो ना आप इसलिए अच्छे से मेरी चंपी कर दो, और इतना भर भर के तेल डालना, इतना भर भर के तेल डालना कि कल कोई कितना भी पक्का कलर डाल दे मेरे को बिल्कुल भी ना चढ़े। अच्छा पहले दे तो और बैठ जा, तभी तो लगाऊंगी तेल। आ जा। ओ ये क्लिपें हैं। ये जरूर लगवाएगा तेल। होली से बचने की तैयारी हो रही है, बाहर वाले से तो आप बच जाओगी, पर जो आपके घर में एक कमीना भाई है आपका, इससे कैसे बचोगी? कल होली पे आपको इतने पक्के पक्के रंग लगाऊंगा, इतने पक्के पक्के रंग लगाऊंगा कि किसी ने सोची ना होगी। आप तो पूरी जोकर लग रही। चुप चुप बिल्कुल। ये ले 100 रुपए, और तू और तेरे उन कुत्ते दोस्तों को बोल दियो कल होली है और मुझे रंग लगाने की तो बिल्कुल जरूरत नहीं है। दीदी ये तो हो गया आज का खर्चा पानी, पर होली तो कल है तो कल की कल ही सोचेंगे। गुड मॉर्निंग बच्चों, और हैप्पी होली। हैप्पी होली। हैप्पी होली चाची जी। हैप्पी होली सिब्बू जी। हैप्पी होली पिंकू। हैप्पी होली। हाँ हैप्पी होली। हैप्पी होली। देख कितनी खुश है मैं देख के। अरे मम्मी मैंने आपको कहा तो था कि मुझे होली बिल्कुल भी नहीं पसंद है, तो आपने इनको सुबह सुबह क्यों बुला लिया? बेटा मैंने नहीं बुलाया, और मुझे खुद नहीं पता है सुबह सुबह कैसे आ गए। इनफैक्ट इस बार तो हमारा प्लान था ना इनके जाने का होली पर रुक मैं पूछती हूँ। अरे अरे बच्चों तुम दोनों अकेले अकेले, मम्मी पापा कहाँ रह गए? अरे चाची जी आपको तो पता ही है ना कि हमारी कितनी बड़ी रिश्तेदारी है, तो बस फिर पापा चले गए बुआ के घर, मम्मी चली गई मौसी के घर, और हम आ गए आपके घर, हो गई ना रिश्तेदारी मैनेज। अच्छा अच्छा तुम लोग यहाँ क्यों खड़े हो, अंदर चलो, पूरी बातें यहीं खड़े होके करोगे क्या? चलो चलो बैठो चल के। चल देखो तुम दोनों को अगर होली खेलनी है तो खेलना, पर हमें रंग लगाने की कोई जरूरत नहीं है, हमें होली नहीं खेलनी ना, और हमें होली पसंद। दीदी हमें नहीं आपको, मुझे तो होली खेलनी है। हाँ तो तुझे खेलनी है तो तू भी जा इनके साथ खेल, लेकिन तुम दोनों मुझे कलर लगाने की जरूरत नहीं है, मुझे होली नहीं खेलनी। अरे दीदी हम इतनी दूर से आपके साथ होली खेलने आए हैं और आप कह रहे हो हमें होली नहीं खेलनी। अरे क्या दीदी ये कोई बात थोड़ी होती है, होली का फेस्टिवल पूरे साल में सिर्फ एक ही बार आता है, उसमें भी अगर आप ऐसे सूखे सूखे रहोगे तो कैसे चलेगा? मैंने एक बार मना कर दिया ना मुझे होली नहीं खेलनी तो नहीं खेलनी।
अच्छा ठीक है। चाची जी आपको पता है हम आपके घर आने के लिए ना इतने एक्साइटेड थे कि हम जल्दी जल्दी में ना अपने होली के कपड़े लाना भूल गए। कोई नहीं बेटा, अपना ही तो घर है। सिब्बू बेटा अपनी कोई ड्रेस दे दे कोमल को पहनने के लिए। अरे मम्मी मेरे पास कोई कपड़े वपड़े नहीं है होली में गंदे करने के लिए, मेरे सारे कपड़े नए हैं। मेरे कपड़े कोई हाथ भी लगा ले मेरे को बर्दाश्त नहीं, मैं पहनने दूंगी। कैसे बात कर रही है, ऐसे बात करते हैं घर आए मेहमानों के साथ? तू रहने दे मैं ही दे देती हूँ। ये ले कोमल बेटा। अरे मम्मी ये क्या, आपने मेरे नए कपड़े क्यों दे दिए? और ये वाला तो मेरा नया टॉप है, बस मैंने अभी तक इसको एक ही बार पहना है। कोई नहीं कुछ नहीं होता, पहन लेने दे। ऐसे नहीं बात करते घर आए रिश्तेदारों के साथ। चाची जी मुझे भी कुछ कपड़े दो ना, पिंकू के। हाँ हाँ ठीक है बेटा। पिंकू बेटा अपने कोई कपड़े दे दे भाई को। मेरे पास नहीं है कोई कपड़े, मैं तो खुद गरीब हूँ इसे क्या दूँ। तू तो रहने दे, तुम दोनों भाई बहन ना तुम लोगों से बोलना ही बेकार है। तुम दोनों के दोनों लड़ाई को मुझे लेने पड़ेंगे। ये ले मिक्की बेटा। अरे मम्मी ये तुम अपनी गणेश के बर्थडे में पहनने वाला था। पिंकू तू तो ना बहुत मुंह चलाने लगा है आजकल, ऐसे बात करते हैं घर आए मेहमानों के साथ? और मिक्की तू मेरे कपड़े नहीं पहनेगा, रघु से नहीं तेरा। मैं ना तेरे से बड़ा हूँ, तू मेरे से ऐसे बात नहीं कर सकता। बड़ा होगा तो अपने घर का, चुपचाप नीचे रख। देखो ना चाची जी। पिंकू बहुत मुंह चलाने लगा आजकल तू, ऐसे बात करते हैं? देखो ना एक लगाऊंगी अकल ठिकाने आ जाएगी। कल को तू इनके घर जाएगा या तेरे साथ ऐसे करेंगे तेरे को अच्छा लगेगा? मैं इनके घर कभी जाता हूँ, ये आ जाता है मुंह उठा के रोज। बहुत बोलने लगा है, बहुत बोलने लगा है। चुप, एक लगेगा, चुप हो जा। मेहमान है वो। मेहमान? और ये? चाची जी, वैसे भी ना मेहमान भगवान का रूप होते हैं। चल अभी ना पहन के आते हैं, खूब होली खेलेंगे और इन्हें खूब गंदा करेंगे। और गंदे करने के साथ साथ फाड़ भी देंगे। चलो। दीदी आपने देखा इन्होंने घर आती हमारे कपड़े हड़प लिए। हाँ पिंकू तू सही कह रहा है, अभी तो होली स्टार्ट ही हुई है और आते ही हमारे कपड़े ले लिए। अगर होली के बाद तक रहेंगे तब तक तो पता नहीं क्या क्या हड़प कर ले जाएंगे। आप सही कह रही हो दीदी, अब हम अपनी लड़ाई बाद में लड़ लेंगे पर सबसे पहले हमें इन्हें घर से भगाना होगा। हाँ पिंकू तू ना सही कह रहा है, अब हम इन्हें सबक सिखा के रहेंगे और इनको सबक सिखाने के लिए हमें इस मिशन को एक टीम की तरह काम करना पड़ेगा। डन डन। हाँ तो भाई रेडी है तू? मैं बिल्कुल तैयार हूँ, तू तैयार है बहन? हाँ मैं भी बिल्कुल तैयार हूँ। चलो फिर आज सबको मिलकर धोएंगे। हमारी सारी प्रिपरेशन हो चुकी है। हाँ सारी प्रिपरेशन हो चुकी है, चलो फिर। अरे अरे रुको रुको रुको। अरे दीदी, अरे भैया अभी आपकी प्रिपरेशन हुई कहाँ है? मम्मी जो आपने मेरे और दीदी के वो तेल वाली मालिश करी थी ना उनके भी कर दो, वरना अगर इनके बालों में कलर लग गया तो कई दिनों तक छूटे गए। बेटा बोल तो ठीक रहा है। आ जाओ बच्चों तुम दोनों की सर की तेल मालिश कर देती हूँ, फिर होली मनाने जाना, आ जाओ। अरे नहीं नहीं चाची जी चंपी रहने दो, मैं तेल नहीं लगवा सकती अपने बालों में। चुपचाप से ऑयलिंग करवा लो वरना अभी मम्मी को कॉल करूंगी और दोनों की शिकायत कर दूंगी, समझे? आओ बहन चंपी करवा ही लेते हैं, नहीं तो अगर मम्मी को पता लग गया ना हमारी पूरी होली बर्बाद हो जाएगी। हाँ सही कह रहा है, करवा लेते हैं। पेट अब परेशान ना, तो ऑयल दे दे। ओ ये चश्मे देखो इनके।
वैसे एक बार बताऊं, आज तूने अकलमंदी की काम किया है? चाची जी, आप ये कौन सा ऑयल लगा रहे हो? कोकोनट ऑयल है बेटा। आपके घर में ऑयल लाल लाल होता है क्या? ये तो मेरे को कलर लग रहा है। लाल। चाची जी, मेरे सिर की बाल खराब हो गए। किसकी करम आती है? बातों, just chill bro। बेटा मेरी चप्पल उठने से पहले बता दो किसने किया ये, वरना ऐसे धुलाई करूंगी, ऐसे धुलाई करूंगी, चिन्ह और पिन दोनों भूल जाओगे। कल्टी मार। कल्टी मार के कहां जाएगा? मिकी, कोमल, ये क्या हो गया? कोई बात नहीं बेटा, हैप्पी होली है ना, हैप्पी होली। चाची जी, बेटा वैसे भी होली खेलनी थी ना, हैप्पी होली। देखा मिकी तूने, कैसे इन लोगों ने हमारा पागल बनाया, कलर से चंपी करवा के मेरे सारे सिल्की बाल खराब कर दिए। देख, इनको तो मैं छोड़ूंगी नहीं। मेरे भी तो इन्होंने सारे बाल लाल कर दिए, पता नहीं कैसे लोग हैं, कलर लगा दिया पूरे पे। मेरे को भी लेना इनसे बदला, लेकिन कैसे? कैसे? मेरे पास एक बहुत अच्छा आइडिया है। अब हम इनका पागल बनाएंगे, हम इनके पास ना गुब्बारे लेकर जाएंगे, हवा वाले, ताकि इनको डरा सके, और पानी वाले गुब्बारे हम छुपा लेंगे, और तब तक हवा वाले गुब्बारे इन पर मारेंगे जब तक इन्हें यकीन ना हो जाए और ये पागल ना बन जाए, और जैसे ही उन्हें यकीन हो जाएगा वैसे इससे अटैक पानी वाले गुब्बारों से अटैक कर देंगे और उन्हें पूरा गीला कर देंगे। वाह, क्या प्लान है, है ना मस्त प्लान? तो चल फिर। ये देखो हमारे हाथों में क्या है, पानी वाले गुब्बारे। अब हम तुम्हारे साथ होली खेलेंगे और ये सारे गुब्बारे तुम्हारे ऊपर फोड़ेंगे। अबे ओ, तुम दोनों पागल पागल हो क्या? तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा हम पढ़ाई कर रहे हैं? क्या दीदी, मेरा तो पढ़ने का मन नहीं है, आप जबरदस्ती पढ़ा रही हो मुझे। चुपचाप ना पढ़ाई कर ले, ज्यादा मुंह मत चला, तेरे पेपर है समझा? अबे तुम लोग पूरे साल में तो कुछ पढ़ते नहीं हो, एक दिन पढ़ के क्या तीर मार लोगे? कुछ नहीं होना इनसे, अब तो हम तुम्हारे गुब्बारा मार कर ही रहेंगे। 1, 2, 3 ये लो। हे भगवान। अच्छा तो तुम हमें पागल बना रहे हो हवा वाले बैलून फेंक के? अब दूसरा मारेंगे, अब नहीं बचोगे तुम, ये तो पानी वाला है। नहीं नहीं कोमल, देख देख प्लीज, मैं गीली हो जाऊंगी यार, मत मारना। मारो। 1, 2, 3 अरे दीदी आप डरो मत, ये हमें पागल बना रहे हैं हवा वाले बैलून फेंक के। पागल बना रही है, पागल हो तुम। देख कितने फसूस है, ये तो बेटा 1% पानी वाला है, ये पड़ गया ना तो ये इससे नहीं बचोगे तुम। ओह नो। अरे न न न न दीदी मैंने कहा था ना ये हमें पागल बना रहे हैं। ठीक है मार लो हवा वाला है, ठीक है चलो। अब मार लो। अब देखना, अब तो पक्का पानी वाला मारेंगे। हाँ हाँ ठीक है मार ले, हवा वाला लेके पागल बना रही है। Yes! Happy Holi! मेरे कपड़े, मेरी किताब, मेरे सारे कपड़े गीले कर दिए, मेरी बुक्स गीले कर दी। ये क्या हो गया मम्मा? पिंकू, अब तो हम इनको बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। पहले तो ये होली पे बिन बुलाए हमारे घर आ गए, उसके बाद हमारे कपड़े हड़प कर लिए, और होली के नाम पे इन्होंने हमारे ऊपर कपड़े गीले कर दिए, पानी।
पानी वाला गुब्बारा मार के पूरा गीला कर दिया। हाँ दीदी, अब तो बात हमारी इज्जत पे आ गई है, अब हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। हाँ कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, और अब मैंने सबक सिखा के रहूंगी। पर दीदी, हमने सबक कैसे सिखाएंगे? सुन, मेरे पास एक प्लान है। इनको हमारे कपड़े पहन के हमारे घर में हमारे साथ होली खेलने का बहुत शौक है ना, तो आप तू इनके पास जाइयो और इनको बातों में उलझा के रखियो। जब तू इनसे बातें कर रहा होगा, मैं पीछे से हाथ में कलर लगा के आऊंगी, इनके पूरे मुंह पे मल दूंगी, पूरा काला पीला नीला बना दूंगी, हो जाएगा हमारा बदला पूरा। दीदी मैं भी कलर लगाऊंगा। हाँ हाँ तू भी कलर लगा लियो, लेकिन हाँ एक बात याद रखियो, हमें उनको कलर सिर्फ उनके फेस या बॉडी पे लगानी है, कपड़ों पे नहीं, क्योंकि कपड़े हमारे हैं। हाँ ओए देख देख, लकीर टूट जा रहे, चल इनको पूरा भिगाते हैं, आ जा। चल चलते दूसरों के लगाएंगे, अरे आज तो भूत बना देंगे सबका। ओए इधर देख, अबे यार बच गए। ओए बच गए। बच्चों यहाँ से होली क्यों खेल रहे हो, नीचे जाके खेलो ना। ठीक है चाची जाओ। चलो बेटा, तुम लोग नहीं बचोगे, रुक जा, रुक, आई मैं, आई अभी। दीदी पानी मम्मी के ऊपर गिर गया, भागो। देखियो पिंकू कितने बदतमीज हैं ये दोनों, खुद तो कितने साफ सुथरे हैं और उन दोनों बेचारों को भूत बना रहे हैं। जी करो ना अपना नाम बाओ। अरे सुनो, मैं भी तुम्हारे साथ खेलूं। अरे हम चुपके से खेल लेते हैं ना, क्या पता लगेगा। चल ठीक है आजा। बदला मगर एक सेकंड, आपने सिर्फ हमारे फेस पे क्यों कलर लगाया, कपड़े गंदे क्यों नहीं किए? अबे यार तुम इतने भी पागल नहीं हो, क्योंकि कपड़े हमारे। अच्छा ये बात है, अब बताते हैं। ये लो। और लगा तू अच्छे से कलर कर, इतना कलर लगा दे कि ये फट जाए, और येलो वाला नहीं ग्रीन वाला लगा, जल्दी कर मुझे भी दे। दीदी मेरी टी-शर्ट। मेरा टॉप।
लो हो गया बदला कंप्लीट। अब हंसो अब हंसो। बेटा अब ना तुम दोनों को हम छोड़ेंगे नहीं। चल किसके साइड नहीं रहता, जहां मिले मौका मार दो चौका। हैप्पी होली दीदी। हैप्पी होली हैप्पी होली हैप्पी होली। गाइस क्या आपके पास भी इतने ज्यादा शैतान कजिन्स हैं और आपके भाई भी इतने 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 शैतान हैं? अगर है ना तो नीचे कमेंट करके बता दो। और अब तो फाइनली मुझे कलर लग ही चुका है, मेरा भूत इन्होंने बना ही दिया है। तो आज होली भी है, मैं सोच रही हूँ होली खेल ही लेती हूँ। लगा लो भाई। करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Yeah!